गाइस मेरे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि उसे ये ग्रीन वाली शॉटगन की स्किन बहुत पसंद है, तो हम ये वाली स्किन उसकी आईडी में निकालेंगे। देखना मुझे पहले ही स्पिन में मिल जाएगा। अरे ये तो टट्टी है, अब मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। जय हो गरीना बाबा की, स्टोन दे दो। अब मैं हिप हॉप को बवासीर नहीं कराऊंगा। अरे भाई दे दिया। अब मैं गरीना बाबा रेड क्रिमिनल को सुअर नहलाने का भी नहीं बोलूंगा। ओ भाई 2 मिल गए, अब 1 दे दो। मैं आलोक की भी रिस्पेक्ट करूंगा। गाइस अगर आपको भी ये वाली स्किन निकालने के लिए फ्री डायमंड और रिडीम कोड चाहिए तो गूगल पे जाके सर्च करो supigold.com। इस वेबसाइट पे आपको अनलिमिटेड स्क्रैच कार्ड मिलते हैं, जिसे आप स्क्रैच करके फ्री फायर के हजारों डायमंड रिडीम कोड जीत सकते हो। इस वेबसाइट का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में पिन मिल जाएगा। वेबसाइट पे जाके क्लिक हियर टू पार्टिसिपेट पे क्लिक करना, फिर इधर फ्री पे क्लिक करना, फिर ग्रीन कलर के स्टेप 1 बटन पे क्लिक करना। जो भी ऐप खुले उसे इंस्टॉल करके 15-20 सेकंड यूज करना, फिर बैक आके गो टू नेक्स्ट स्टेप बटन पे क्लिक करना। और ज्यादा जानकारी के लिए ये वाला वीडियो देख लेना, कमेंट सेक्शन में लिंक पिन है।